तकरीबन आज मैंने स्कोडा ऑक्टाविया V8 का स्टीयरिंग रैक खोला हूँ। ये देख सकते हैं आप, सब प्रिंट डाउन किया हूँ। ये जूना वाला स्टीयरिंग रैक है, इसमें नॉइस आ रही कट कट। इसको हम रिप्लेस कर रहे हैं। इसका नया स्टीयरिंग रैक ये रहा, नया स्टीयरिंग रैक और इसके चाइल्ड पार्ट है। और ये स्टीयरिंग रैक की प्राइस कुछ 1,55,434 है। स्कोडा का जेन्युइन पार्ट है और इसके चाइल्ड पार्ट कुछ 2 से 3 हज़ार तक है। इसके क्लिप, ये जो 2 क्लिप आप देख रहे हैं, 4 क्लिप है, ये देख सकते हैं आप, 1,906 रुपये का। हम इसको रीफिटिंग करेंगे, फिर देखेंगे स्टीयरिंग रैक की नॉइस। थैंक